कुरकुरे खाना किसे नहीं पसंद है, बच्चे हो या बड़े सभी को बहुत पसंद आता है कुरकुरे। और कुरकुरे के नाम सुनते ही मुंह में पानी आने लगता है। तो चलिए हम बनाते हैं। एक जार ले लिए हैं, 1 कप ले लेंगे पोहा और इसको हम पीस लेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे 3 चम्मच बेसन और 1.5 चम्मच ऐड करेंगे इसमें कॉर्नफ्लोर। अब इसको फाइन पीस लेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे 1/4 टेबल स्पून बेकिंग सोडा। अब हम साइड में रख लिए हैं और गैस ऑन करके पैन रख लेंगे। इसमें डालेंगे 1 कप जितना पानी, आधा चम्मच नमक, 1 चम्मच तेल। अब इसमें पिसा हुआ डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस को मीडियम टू लो फ्लेम रखेंगे। और जब तक मिक्स करना है तब तक इसका पानी सूख न जाए और बराबर चलाते रहना है, नहीं तो तलने में चिपक जाएगा। और इसी तरह से बराबर चला चला कर हम देखिए मिक्स कर लिए हैं और मिक्स हो गया है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे और थोड़ा सा हम ठंडा होने देंगे। और ठंडा होने के बाद हम इसके ऊपर थोड़ा सा तेल डाल देंगे और इसको हाथों से अच्छे से मसल कर इसका हम सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। और बिल्कुल 1-2 मिनट तक अच्छे से मसलना है ताकि डो सॉफ्ट हो जाए। इसी तरह से बराबर देखिए हम मसल कर डो को रेडी कर लिए हैं और मेरा डो रेडी हो गया है। अब हम इसको बनाएंगे। छोटा छोटा हम लोई काट लेंगे और थोड़ा सा इसको हम कुरकुरे का शेप दे देंगे। इसी तरह से सारा हम कुरकुरे बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब हम तलेंगे। तलने के लिए गैस ऑन करके कढ़ाई रख दिए हैं और कढ़ाई में तलने के लिए तेल डाल दिए थे। अब हम इसमें कुरकुरे ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से उलट पुलट कर हम फ्राई कर लेंगे। और गैस को रखेंगे मीडियम टू लो फ्लेम ताकि अच्छे से अंदर तक सिक जाए। और इसी तरह थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का हम बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे ताकि एक साइड जले ना। और कितना बढ़िया लग रहा है देखने में और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपका बच्चा भी बाहर का कुरकुरा खाना भूल जाएगा अगर इस रेसिपी को आप लोग एक बार बना के दीजिएगा तो। और देखिए मेरा कुरकुरा हो गया है। अब इसको हम निकाल लेंगे एक बाउल में। अब एक हम दिखा रहे हैं कितना क्रंची और कितना सॉफ्ट बना हुआ है और खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब इसमें हम थोड़ा सा मसाला ऐड कर देंगे। आधा चम्मच डाल देंगे काला नमक और आधा चम्मच डाल देंगे रेड चिली पाउडर और 1 चम्मच डाल देंगे हम पेरी पेरी मसाला। अब इसको हम अच्छे से चलाकर हाथों से मिक्स कर लेंगे। और देखिए मेरा कुरकुरे बनकर रेडी हो गया है। और एक हम देखिए तोड़कर दिखाते हैं कितना एकदम अंदर से बना हुआ है क्रंची। आई होप ये रेसिपी पसंद आया होगा। प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब।